एक अकेला हाथी जंगल में दोस्तों की तलाश कर रहा था। बंदर ने हाथी का दोस्त बनने से इनकार कर दिया क्योंकि हाथी पेड़ों में झूल नहीं सकता था। खरगोश ने हाथी को घुमा दिया क्योंकि वो बिल में समा सकने के लिए बहुत बड़ा था। मेढक ने हाथी का दोस्त बनने से इनकार कर दिया क्योंकि वो कूद नहीं सकता था। हर दूसरे जानवर ने बेचारे हाथी को नहीं कहा। अगले दिन जंगल के सभी जानवर डर के मारे भाग रहे थे। हाथी ने एक भालू को रोका जिसने कहा कि बाघ उन सभी पर हमला कर रहा है। हाथी ने बड़े प्यार से बाघ को रुकने के लिए कहा, लेकिन बाघ ने हाथी को रास्ते से दूर रहने के लिए कहा। हाथी ने बाघ को लात मारकर भगा दिया। तब अन्य जानवरों को एहसास हुआ कि हाथी उनका मित्र बनने के लिए बिल्कुल उपयुक्त आकार का है।